जो हाल ही में लॉन्च हुआ है इंडिया के अंदर, जो है सैमसंग का गैलेक्सी ऑन 7 प्राइम। ये डिवाइस जो है 12,990 का मिलता है और 14,990 का। दो वेरिएंट है, एक 3 GB वाला जिसके अंदर 32 GB की मेमोरी मिलेगी और एक वर्जन है जिसके अंदर हमें मिल जाएगी 4 GB रैम और 64 GB की मेमोरी। ये हमारा पास जो है वो है 14,990 वाला। इसके अंदर हमें फ्रंट में फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, सैमसंग मॉल की एप्लीकेशन मिल जाती है, सैमसंग पे मिनी भी मिल जाता है जिसके द्वारा हम इजीली यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। और 13 मेगापिक्सल का फ्रंट और बैक कैमरा मिल जाता है और 3300 mAh की बैटरी। ज्यादा कुछ दिया हुआ नहीं है बॉक्स के ऊपर। बॉक्स को ओपन करता हूँ तो सबसे पहले हमें मिल जाता है इसके अंदर एक डिवाइस जो कि गोल्ड कलर का है। इसके अंदर एक मिडनाइट ब्लैक कलर अवेलेबल भी है और इसको साइड रख देते हैं। उसके बाद जब बॉक्स को फर्दर ओपन करते हैं हमें इसके अंदर मिल जाता है एक क्विक स्टार्ट गाइड और ज्यादा कुछ नहीं। इसको भी साइड रख देते हैं तो फर्दर ओपन करते हैं तो हमें मिल जाता है इसके अंदर एक यूएसबी ब्रिक, जिसकी अगर हम पावर देखी जाए तो इसके अंदर मिल जाती है 5 वोल्ट 1.55 एम्प के ऊपर, जिसका मतलब ये जो डिवाइस है फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता। एक नॉर्मल चार्जर भी दिया हुआ है बॉक्स के अंदर जो काफी बड़ा और थोड़ा सा बल्कि है, पर ठीक है प्राइस के हिसाब से हम इसको मान सकते हैं। उसके बाद हमें मिल जाता है इसके अंदर एक सिम इजेक्ट पिन, जैसा कि आप देख सकते हैं नॉर्मल सिम इजेक्टर पिन है जो आपको चिपका हुआ मिलेगा इसके अंदर बॉक्स में। और उसके बाद हमें मिल जाती है एक माइक्रो यूएसबी टू यूएसबी केबल जो काफी अच्छी क्वालिटी की बनी हुई है, जो हम सैमसंग से ऑलरेडी एक्सपेक्ट करते ही हैं। इस सब को हम साइड रख देते हैं और डायरेक्टली डिवाइस के बिल्ड पार्ट पे आते हैं। सो अनबॉक्सिंग के बाद हम स्टार्ट करते हैं बिल्ड पार्ट से। बिल्ड पार्ट पे स्टार्ट करते हैं तो सबसे ऊपर हमें मिल जाता है 13 मेगापिक्सल का कैमरा, उसके साथ में एक ईयरपीस, उसके साथ डिफरेंट सेंसर और एलईडी नोटिफिकेशन जो मल्टी कलर एलईडी नोटिफिकेशन है। उसके बाद नीचे की तरफ आ जाते हैं तो मिल जाता है 5.5 इंची का फुल एचडी डिस्प्ले जो हमें रेजोल्यूशन देता है 1920 बाई 1080 की। और जो फ्रंट पैनल है वो 2.5D कर्व ग्लास से कवर्ड है। व्यूइंग एंगल्स काफी अच्छे हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। व्यूइंग एंगल्स और कलर्स में कोई भी इशू नहीं रहेगा। सैमसंग हमेशा टॉप रहता है अपने व्यूइंग एंगल्स और डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर। नीचे की तरफ आते हैं तो मिल जाता है हमें बैक कैपेसिटिव की जो प्रिंटेड है और लाइट अप नहीं करेंगे। उसके पीछे मिल जाता है होम बटन जो प्रेसेबल भी है और फिंगरप्रिंट